हाय गाइस, आज हम बात करेंगे कफ एंड कोल्ड की होम रेमेडीज़ के लिए। आजकल रेनी सीज़न चल रहा है। मैक्सिमम जो है बारिश के मौसम में खांसी जुकाम की समस्या देखी जाती है। छोटे हो चाहे बड़े हो, ये रेमेडीज़ सभी यूज़ कर सकते हैं। क्या करना है, 250 ग्राम आप जो है वो बादाम ले सकते हैं, उसका पाउडर बनाइए। 100 ग्राम आपको काली मिर्च लेनी है, उसका आपने पाउडर बनाना है जिसे हम ब्लैक पेपर बोलते हैं। और 50 ग्राम आपने धागे वाली मिश्री लेनी है। इन तीनों का पाउडर बनाना है और एक एक चम्मच आप सुबह शाम इसे गर्म दूध के साथ या फिर आप गर्म पानी के साथ भी इसे ले सकते हैं। ये छोटे बड़े सभी यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही हेल्पफुल रहेगा कफ एंड कोल्ड की सिचुएशन में। इसे आप ज़रूर ऐड कीजिए और आपको रिजल्ट दिखेगा। थैंक यू।